हेलो गाइस, हमारे चैनल टेक्निकल लुकअप में आपका स्वागत है और मैं हूं राहुल। और मैं आज आपको बताने वाला हूं कि मदरबोर्ड को कैसे इंस्टॉल करें और इसको कैसे आपको मैं लाइव प्रूफ करके बताता हूं आज। तो हमारे पास फर्स्ट ऑफ हम दिखाएंगे, हमारे पास SMPS है जो कि डिवाइस है, और ये हार्ड डिस्क है जो कि SMPS पावर सप्लाई में इसको यूज करेंगे, जो कि मदरबोर्ड में यूज होता है। और एक एडवांटेक का हमारे पास इंडस्ट्रियल मदरबोर्ड है जो कि हम इसको लाइव इंस्टॉल करके आपको दिखाएंगे। और इसके अंदर मदरबोर्ड्स है और ये केबल्स हैं, साटा केबल्स है, और इसका VGA है, और ये डिस्प्ले है, माउस है, कीबोर्ड है, सभी चीजें तो हम आपको अभी लाइव करके दिखाएंगे। तो गाइस अभी मैं इसमें हमारा जिसके साथ जो आया है वो ये रैम है, इसको मैं रख लूंगा। और ये हमारा फ्रेश कुछ इसकी CD वगैरह हैं, और ये फ्रेश मदरबोर्ड हमारा है जो कि मैंने फ्रेश इंस्टॉल, ये प्रोसेसर इंस्टॉल मैंने कर दिया है। और ये फैन है प्रोसेसर का, इसको हम दिखाएंगे। और ये VGA है, और ये प्रिंटर्स के लिए है, ये ईथरनेट के लिए है। 2 पोर्ट हैं इसमें क्योंकि ये इंडस्ट्रियल मदरबोर्ड है तो इसमें 2 स्लॉट आती हैं ईथरनेट की। और ये USB है, और ये माइक है, और ये साउंड के लिए यूज किया जाता है। तो ये अभी ये रैम के 2 स्लॉट्स हैं, और ये 21 पिन का पावर सॉकेट है जो कि SMPS से मदरबोर्ड पे आएगा। तो अभी हम इसको, ये हमारा फ्रेश नया हार्ड डिस्क है, और ये रैम्स है, और ये SMPS है जो कि इसको हम अभी इंस्टॉल करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको भी इसमें जो 12 पिन का सॉकेट है वो लगाएंगे। ये इंसर्ट कर दिया है सॉकेट हमने। और ये फैन के लिए हम 4 पिन का सॉकेट यूज होगा जो कि हमें इंस्टॉल कर देंगे। और ये SMPS में हम पावर इंसर्ट कर देंगे। देखो मदरबोर्ड में भी पावर आ गया है हमारा। अभी इसको हम रन नहीं किए हैं तो इसको हम अभी रैम इंस्टॉल करेंगे। ये हमारा 4 GB का DDR4 रैम है। जो कि इसको हम इंस्टॉल करेंगे। ये इंस्टॉल हो चुका है, और ये PCI स्लॉट्स हैं, और ये SATA के पोर्ट हैं। तो हमारे पास SATA केबल इसके साथ आई है। तो हम फर्स्ट SATA केबल हमारा जो OS है उसमें लगाएंगे, प्लग इन करेंगे। और हार्ड डिस्क की पावर के लिए हम इसमें SMPS का जो केबल है वो प्लग इन करेंगे, जो कि ये हार्ड डिस्क को पावर देने का काम करेगा। और हम अभी इसका मदरबोर्ड
USB लगाएंगे कीबोर्ड के लिए और एक माउस के लिए। और ये ईथरनेट पोर्ट आपको यूज है, आप इंटरनेट का यूज करना चाहते हैं वाया लैन केबल, तो आप इसमें IP वगैरह ऐड करके और आप यूज कर सकते हैं। और ये VGA है जो कि हमारे को डिस्प्ले में यूज होगा। ये हमने प्लग इन कर दिए हैं सारे। अभी ये हमारा, अब हम मदरबोर्ड को ओपन करेंगे, रन करेंगे। इसमें हमने पावर ऑन कर दिया है और अभी हमारा मदरबोर्ड, क्योंकि इसमें हमने अभी प्लग नहीं लगाए हैं पावर के, और ये देखो लाइव हमारा अभी जो हमने जस्ट इंस्टॉल किया है मदरबोर्ड वो लाइव अभी चालू हो गया है। और इसमें विंडो 10 का ऑपरेटिंग सिस्टम डला हुआ था ऑलरेडी, लाइसेंस्ड OS है जो